अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अब्दुल रहीफ फातिम। इस वक्त आप देख रहे हैं कि मेरे पास से एक मेल कैट आया है। इसका जो मेजर इशू था, इसको स्नीजिंग, कफिंग, नेज़ल डिस्चार्ज और आवाज़ के अंदर बहुत ज़्यादा विजलिंग साउंड थी। इस तरह की कोई भी अलामात हों तो आपको चाहिए कि आप अपनी बिल्लियों को फौरी तौर पे इलाज के लिए रब्ता करें, क्योंकि ये सारी चीज़ें रेस्पिरेटरी इशू की अलामत होती हैं।